हे मीनल, सुनो ना, ये यामा की नई बाइक आई है XSR 155। लोग कह रहे हैं कि ये लेजेंडरी RX 100 के सबसे करीब है। इंटरनेट पे तो हंगामा मचा हुआ है। पिछले हफ्ते 1500 की ड्रेस लेने से मना कर दिया इसने। हंगामा तो तब बरपेगा जब ये कहेगा कि इसे ये बाइक लेनी है। बाइक की दो पर्सनैलिटीज हैं। VVA की वजह से सिटी ट्रैफिक में लो स्पीड पर भी पावर की कमी नहीं लगती, और हाईवे पर खींचते ही 10,000 RPM पर 18.4 HP की पावर का मजा ले सकते हैं। ये है हाई रेविंग मशीन। अच्छी तरह से वाकिफ हूँ मैं इन डबल पर्सनैलिटीज से, बिल्कुल इसकी तरह। जब मेरे से बात करने को बोलो तो घर पे शांत, और जैसे ही मेरी फ्रेंड्स आई तो एकदम हाई रेविंग।